क्यों दुनिया की नंबर 1 पिज्जा कंपनी डोमिनोज पिज्जा छोड़कर रोड बनाने लगी? हुआ ये, बहुत से कस्टमर ने डोमिनोज को कंप्लेन की कि डिलीवरी के बाद आपके पिज्जा की टॉपिंग खराब हो जाती है। तो डोमिनोज ने अपने स्टाफ और डिलीवरी बॉय से पूछा कि ये क्या है, तो उन्होंने बताया कि रोड पर गड्ढे बहुत हैं, जिससे डिलीवरी के वक्त पिज्जा खराब हो जाता है। तो डोमिनोज ने फैसला किया कि वो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन करेगा और डोमिनोज ने खुद ही रोड के गड्ढे फिल किए और अपने कस्टमरों को बेस्ट सर्विस दी, जिससे लोगों के बीच उनकी एक नई पहचान बनी और लोगों ने बहुत उन्हें अप्रिशिएट किया। इसके बाद उनकी सेल रातों रात कई गुना बढ़ गई। तो आप कमेंट में बताइए आपको डोमिनोज कंपनी कैसी लगती है और आप भी डोमिनोज के पिज्जा पसंद करते हैं क्या?